महानगर अमरावती के श्रमिक पत्रकार भवन में दिनांक 23 मार्च 23 को ऑल इंडिया स्टूडेंट द्वारा एक पत्र परिषद का आयोजन करते नई शिक्षा नीति पर अपने विचार प्रकट किए गए समाचार संकलन अशोक भाई जोशी स्वागत आज शहीद शिवडे रसोलापूर येथे ऑल इंडिया स्टुडंट्स फेडरेशनच्या वतीनं एक कार्यक्रम आयोजित केलेला आहे त्या कार्यक्रमाच्या निमित्तानं आपल्या शहरामध्ये ऑल इंडिया स्टुडंट्स फेडरेशनचे राष्ट्रीय महासचिव कॉम्रेड विकी महेशरी हे त्यानिमित्तानं आपल्या शहरात आलेले आहेत आणि त्यानिमित्तानंच आम्ही आज या पत्रकार परिषदेचे सुद्धा आयोजन केलेले आहे या पत्रकार परिषदेला प्रामुख्यानं उपस्थित असलेले ऑल इंडिया स्टुडंट्स फेडरेशनचे राज्याचे अध्यक्ष कॉम्रेड विराज देवान सचिव चैतन्य कलाने ऑल इंडिया स्टुडंट्स फेडरेशनचे जिल्हा सचिव कॉम्रेड योगेश चव्हाण आणि अमरावती विद्यापीठाचे सिनेट सदस्य कॉम्रेड कैरा चव्हाण आणि या पत्रकार परिषदेला मुख्य म्हणून संबोधित करण्यासाठी आपल्यामध्ये उपस्थित असलेले कॉम्रेड विकी महेश हे जनरल सेक्रेटरी नवी दिल्ली मित्रांनो आज आपल्याला माहीत नाही की शिक्षणामध्ये आता नवीन शैक्षणिक धोरण सरकारनं न्यू एज्युकेशन पॉलिसी आणलेली आहे आणि नवा विद्यापीठ आयोग सुद्धा अंमलात आणण्याचं काम हे सरकार करणार आहे या दोन्ही मुद्द्यांच्या बाबतीत ऑल इंडिया स्टुडंट्स स्टुर्ण फेडरेशनची राष्ट्रीय आणि राज्याची भूमिका मांडण्याकरिता आपल्यामध्ये प्रामुख्यानं आमचे ए जनरल सेक्रेटरी उपस्थित आहे त्यांना विनंती करतो की त्यांनी आपल्या या पत्रकार परिषदेला संबोधित करावं साथियों जैसा के साथी ने बताया आज हम 23 मार्च को भगत सिंह राजगुरु सुखदेव के शहादत दिवस पे जहाँ देश और दुनिया भर में उनको नमन किया जा रहा है उसी की एक सभा के लिए आज हम अमरावती के इस ऐतिहासिक धरती पे ऑल इंडिया स्टूडेंट्स फेडरेशन की तरफ से आ, मैं नेशनल सेंटर से और

शामिल है वहीं पे इस देश का तमाम बड़ा हिस्सा जिसमें लोगों को आज शिक्षा से बाहर का रास्ता दिखा रही है जिसको वो नेशनल एजुकेशन बहुत पॉलिसी बोलते हैं हम उसी को नेशनल एक्सक्लूजन पॉलिसी बोलते हैं क्योंकि वो पॉलिसी सबको एजुकेशन देने का पॉलिसी नहीं बल्कि बाहर का रास्ता दिखाने का पॉलिसी है जिसके खिलाफ ऑल इंडिया स्टूडेंट्स फेडरेशन तमाम प्रोग्राम चाहे वो भगत सिंह का दिन हो शहादत दिवस हो सवित्री बाई फूले का दिन हो आज का हमारा एक ही टारगेट है, किसान, किसान, है जो सबको शिक्षा देने की बात करती है शिक्षा से बाहर निकालने की बात नहीं करती तो इसी के चलते हुए आज हम हम लोगों के सामने है कि नेशनल एजुकेशन पॉलिसी के लिए जो ड्राफ्ट बनाया गया पॉलिसी बनाके उसको तमाम यूनिवर्सिटीज में स्कूल्स में लागू करना शुरू किया गया और बीजेपी रूल्ड स्टेट्स है वो सबसे आगे हैं इस काम में कि इस पॉलिसी को किस तरीके से लोगों को बाहर का रास्ता दिखाने के लिए यूज किया जाए आज आज आप डाटा चेक करके देखिए जब से न्यू एजुकेशन पॉलिसी को फ्लोर पे लाया गया 15% ड्रॉप आउट रेट और बढ़ गया और नया एनरोल होने वाला स्टूडेंट पहले से बहुत आधा रह गया और इसी पॉलिसी के तहत जहां एक यूनिवर्सिटी के एक डिपार्टमेंट में 25 और 30 रिसर्च स्कॉलर होते थे आज आप जाके देखिए 15 से 14 या 15 ही एवरेज है देश की यूनिवर्सिटीओं में आज रिसर्च स्कॉलर्स की। माने अगर देश को रिसर्च के एक तरफ देश के प्रधानमंत्री इस बात का दावा करते हो कि हमें विश्व गुरु बनना है और देश को सबसे आगे लेके जाना है और दूसरी तरफ एजुकेशन का जो पर, पर्पस है, रिसर्च का जो काम है यूनिवर्सिटीज में उसको ठप करने के लिए नेशनल एजुकेशन पॉलिसी को यूज किया जा रहा है तो उन सब लोगों के साथ में खड़े एक बड़ा स्टूडेंट मूवमेंट को लीड करने का काम हम लोग ऑल इंडिया स्टूडेंट्स फेडरेशन की तरफ से लगातार कर रहे हैं और की आम्ही मोठ्या प्रमाणावर एकूणच देशभरातल्या विद्यार्थी युवकांसोबत आणि सगळ्याच भागधारकांसोबत स्टेक होल्डर सोबत संवाद साधण्याचा प्रयत्न आम्ही केलाय आणि या संवादाच्या माध्यमातून आम्ही या शिक्षण धोरणाला आहे अशा प्रकारचं ढोल सुद्धा आमचे आहे हे या देशाचं सरकार करत आहे यासोबतच विविध विद्यापीठातले बी सी वेगवेगळे प्राध्यापक शिक्षक मंडळी किती या सगळ्या आवाजामध्ये सुरामध्ये सुर मिळवत परंतु ही गोष्ट कुणी विचारत नाही आपल्याकडे आता माझा प्रश्न असा आहे की कॉन्व्हेंटला आपण फोर्स करणार का हो मर्धीमध्ये शिकवण्याकरता माझा साधा प्रश्न आहे नाही करणार कारण की पॉलिसी मध्ये एक्झिबिटी काही दिलेली आहे की कॉन्व्हेंटला तुम्ही करू नका ज्या काही मर्धी म्हणजे शाळेत चालणार सीमेला चालणार